निधन झालं आपण आजच्या कार्यक्रमाची सुरुवात त्यांना श्रद्धांजली अर्पण करून करणार आहोत आपल्या सगळ्यांना विनंती आहे आपण आपल्या जागीच उभं राहावं आपण सगळ्यांनी शांतपणे उभं राहावं अशी विनंती आमदार राजेंद्रजी पाटणी यांना सुद्धा आपण श्रद्धांजली अर्पण करतोय संपूर्ण देशामध्ये रस्त्याचं भरीव काम करत छोटे छोटे गावखेडी जिल्हे शहर एकमेकांना जोडत सगळा भारत देश रस्त्याने जोडणारे आपले लाडके केंद्रीय मंत्री माननीय नामदार खासदार सुधाकरराव शृंगारे या ठिकाणी उपस्थित आहेत मी विनंती करते प्रशांत फेगडे यांना आरो मुंबई त्यांना त्यांनी यांचं स्वागत करावं खासदार सुधाकर श्रंगारे शेलार सी डब्ल्यू डी विनती करते की तीन श्री प्रतापराव पाटिल चिखलीकर स्वागत करावा प्रतापराव पाटिल चिखलीकर खासदार एनएच अच्छा एच तीन सौ इकसठ आरोप ही दो हजार तेईस करोड़ रूपए की लागत ऐसी चाकुर लोहा सेक्शन में तिहत्तर किलोमीटर लंबी सड़क के चार लेन में चौपदीकरण का काम पूरा किया गया है इससे महाराष्ट्र के दो अहम क्षेत्रों मराठवाड़ा और विदर्भ के बीच बेहतर कनेक्टिविटी बन जाएगी उसी तरह बयासी करोड़ रुपए की लागत से एन एच तिरसठ आरोप आस्था मोड से आस्था और निवर्ड परियोजनाओं का शिलान्यास माननीय मंत्री जी के कर कमलों से होने जा रहा है उनमें सात सौ बावन के कोपरा घरोला सेक्शन पर एक सौ उनतालीस करोड़ रुपए की लागत से छब्बीस किलोमीटर लंबी सड़क का दो लेन में उन्नयन और पुनर्वास स्थलों आरोप पहुंचना और भी आसान हो जाएगा माननीय मंत्री श्री गडकरी जी की जमीनी सोच का नतीजा है कि इस क्षेत्र को केवल सड़कें ही नहीं मिल रही है बल्कि एक गुणवत्ता पूर्ण जीवन भी मिल रहा है और उसके लिए विकास के नए नए द्वार भी खुल रहे हैं धाराशिव काही विकास कामांचं भूमिपूजन पूजन कराव ज्यादा तीन एन एच आई ची काम है दोन एन एच ची काम लातूर रोड जंक्शन Uh, साखळी क्रमांक छत्तीस बाय सहाशे सोलापूर येडशी महामार्ग बावन इथे उड्डाणपूल तोनेगाव जंक्शन साखळी क्रमांक एकोणऐंशी बाय सहाशे सोलापूर येडशी महामार्ग क्रमांक बावन इथे उड्डाणपूल बांधणं आणि सोलापूर येडशी एन एच बावन धाराशिव वरील सर्व्हिस रोड याशिवाय आणखी दोन एन एच डब्ल्यू डी ची कामं आहेत ज्यामध्ये एन एच फोर्टी एट बी वर तेरणा नदीवरील मोठ्या पुलाचं बांधकाम आणि येडशी ते जावळे एनएच सिक्स्टी थ्री वर रुंदीकरण आणि मजबूतीकरण करणं इथूनच माननीय गडकरी साहेब डिजिटल पद्धतीनं करतील मी त्यांना विनंती करते की त्यांनी धाराशिव इथल्या विकास कामांचं भूमिपूजन करावं इथल्या विजय अर्षा प्रकल्पाच्या भूमिपूजनासाठी आपण शुभेच्छा देऊयात याचं स्वागत करूया लक्षण में स्थित और सोलापुर जिले अपनी प्राचीन ऐतिहासिक और धार्मिक विरासत के साथ ही प्राकृतिक सौंदर्य के लिए भी प्रसिद्ध है इन जिलों का ऐतिहासिक धार्मिक औद्योगिक और व्यापारिक महत्व तो है। सड़क परिवहन तथा संपर्क को प्रोत्साहन देते दे हुए माननीय प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी रफ्तार देने के लिए माननीय सड़क परिवहन एवं राजमार्ग मंत्री श्री नितिन गडकरी जी यहाँ तीन नई परियोजनाओं का भूमि पूजन करने जा रहे हैं वे राजमार्ग क्रमांक बावन पर लातूर जंक्शन पर एक दशमलव एक किलोमीटर लंबे व्हीकल अंडर पास का निर्माण 26 करोड़ उनासी लाख रुपए में किया जा रहा है लातूर जंक्शन के निर्माण से तुलजा भवानी के दर्शन के लिए तुलजापुर जाने वाले श्रद्धालुओं को उचित यातायात की सुविधाएं प्राप्त होंगी वहीं राजमार्ग क्रमांक बावन पर 27 करोड़ 70 लाख रुपए की लागत से सोनेगांव जंक्शन पर 1.2 किलोमीटर लंबे लाइट व्हीकल अंडर पास का निर्माण होने जा रहा है साथ ही राष्ट्रीय राजमार्ग बावन थानाशिव बाईपास और अन्य स्थानों पर सत्रह दशमलव दो किलोमीटर लंबे अतिरिक्त रोड और स्ट्रीट लाइट निर्माण का विस्तार कार्य अड़सठ करोड़ इकतालीस लाख रुपए में किया जा रहा है जिससे यातायात की समस्याओं में सुधार होगा अमृतकाल में बन रहे इस परियोजना से महाराष्ट्र के मराठवाड़ा क्षेत्र से संपर्क सुधर जाएगा जिससे सोलापुर हराशेर और लातूर जिले के नागरिकों को राहत मिलेगी धार्मिक और आध्यात्मिक दृष्टि से ये जिले महाराष्ट्र में महत्वपूर्ण है जिसका मुख्य कारण पंढरपुर और तुलजापुर जैसे मंदिर हैं। आशाही और कार्तिक एकादशी पर लाखों पार्करी विठ्ठल के दर्शन के लिए आते हैं मां तुलजा भवानी को महाराष्ट्र की कुल स्वामी माना जाता है तुलजा भवानी का यह मंदिर देवी के साढ़े तीन शक्ति पीठों में से एक है नवरात्रि के दौरान ऊजागिरी पूर्णिमा पर महाराष्ट्र कर्नाटक और अन्य राज्यों से लाखों भक्त मां तुलजा भवानी माता के दर्शन के लिए पैदल आते हैं पंडरपुर में भगवान विठोबा का दर्शन करना हो या झीलों के बीच स्थित सिद्धेश्वर मंदिर जाना हो संत गोरूबा मंदिर ये देवी ये धारा शेर जी या तुलजा माता का दर्शन सभी धार्मिक कार्य तथा पर्यटन बहुत सुगम हो जाएंगे सड़क और संरचना लोगों संस्कृतियों और समाज को आपस में जोड़ेगी और सामाजिक आर्थिक विकास के जरिए समृद्धि में लाएगी साथ ही इस क्षेत्र में बेहतर कनेक्टिविटी के कारण रोजगार के नए रास्ते भी खुलेंगे श्री गडकरी जी के सार्थक प्रयासों से देश की अर्थव्यवस्था को मजबूत बनाने में अग्रणी राज्य महाराष्ट्र राष्ट्र निर्माण और विकास में महत्वपूर्ण भूमिका निभाने जा रहा है